हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त जीत आयुर्वेद से। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक वीडियो और लेकर आया हूँ जो मैं अपने श्वास रोग और दमे के रोग पर लेकर आया हूँ। स्पेशली जिन लोगों को भी आजकल सर्दियों के दिन आ गए हैं, जिनको दमे की दिक्कत है, जहाँ श्वास नली में दिक्कत है, जहाँ खांसी बहुत ज़्यादा होती है, अगर दम चढ़ जाता है, तो उन्हीं के लिए स्पेशली ये नुस्खा है। इससे सभी प्रकार की श्वास रोग और कफ रोग ये इससे दवा से ख़त्म हो जाएंगे। और ये जड़ी बूटियों से बना हुआ नुस्खा है और बहुत ही पावरफुल है। और इसमें हमने जो स्पेशली चीज़ ले रहे हैं वो हमने लेनी है इसमें नुस्खे को बनाने के लिए। ये अपने मद्दार के फूल होते हैं, जिस मौसम में लगते हैं उस मौसम में इसको तोड़ना होता है और फिर इसको सुखा लेना होता है। तो ये अपने मद्दार के फूल हैं, देखिए ये हमने तोड़े हुए हैं इसको। तो ये काफ़ी सारे हमने तोड़ कर रखे हुए हैं, सर्दियों के लिए रखे, क्योंकि गर्मियों में काफ़ी मिलते हैं, आजकल कम है, मिलेगी नहीं आपको। तो ये हमने गर्मियों में तोड़ के काफ़ी की संख्या में इसको भर कर रख लेते हैं और आजकल फिर हम इसकी दवाइयाँ बनाना शुरू कर देते हैं। ये मद्दार के फूल ही क्यों ज़्यादातर हम इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि किसी भी श्वास रोग में या दमे के रोग में जो इसका पंचांग भी लिया जाता है, लेकिन अगर हम इसको सिर्फ फूलों को ही ले लें, इसमें कई चीज़ें आ जाती हैं। इसकी टहनियाँ ये फूलों के साथ आ जाती हैं और इनमें जब हम तोड़ते हैं तो इसमें इसका दूध भरा होता है। जब इसको तोड़ते काफ़ी फुलावट पे होती है, ये गुच्छा लेंगे तो काफ़ी फूला होगा, अब सिकुड़ गया है, तो इसमें जो इसका दूध है वो अंदर सूख चुका है और इसी के बीच में है। जब हम इसको बनाते हैं तो इसके दूध और इसके फल और इसके छोटे छोटे फल भी है, ये देखिए साथ में, तो ये सभी चीज़ें आ जाती है इसमें। तो ये मद्दार एक ऐसी चीज़ है जो श्वास रोग के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जाती है। तो इसको अकेला ही अगर कोई खाता रहे तो उसको किसी प्रकार की दमे की ज़रूरत नहीं आती, दिक्कत नहीं होती। तो इसको बनाने का तरीका मैं आज आपको बता रहा हूँ, इसको बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हमें मद्दार के फूल चाहिए, सूखे हुए ये चाहिए हमको कम से कम। ये हमने सिर्फ 250 ग्राम फूल लेंगे अब इस नुस्खे के लिए, इसी के हिसाब से मैं आपको सभी चीज़ें बता दूंगा। 250 ग्राम आपने मद्दार के, जिसको आक भी कहते हैं, के सूखे हुए फूल ले लेने हैं फूल। और फिर दूसरे नंबर पर हमने इसको पीस कर इसका पाउडर बना लेना है, पीस लेने हैं थोड़े ज़्यादा, दरदरे से कूट लो, ज़्यादा नहीं पीसना। और फिर 1 किलो, ये 250 ग्राम है तो उससे 4 गुना हमें ये चाहिए एलोवेरा का लुगदा। एलोवेरा सभी जानते हैं, इसको घी कुमार भी कहते हैं, एलोवेरा भी कहते हैं। ये देखो, ये ताज़ी एलोवेरा आप कहीं से भी लें, ताज़ी होनी चाहिए। ये नहीं भी एलोवेरा का आपने बाज़ार से जूस लेके आकर वो डाल दिया, वो नहीं काम करेगा, क्योंकि वो कई तरह से फ़िल्टर हुआ होता है, पीने के लायक बनाया होता है। लेकिन ये आपने ताज़ी एलोवेरा लेनी है, उसका लुगदा बना लेना है। और वो लुगदा आपने एक बड़ा सा मटका ले लेना है जिसमें ये सभी सामान आ जाए। तो वो लुगदा आपने 1 किलो आपने घी कवार का लुगदा लेना है, 250 ग्राम हमने ये आक के फूल लेने हैं। उसके अलावा जो सी हमें जड़ी बूटियाँ और चाहिए, ये है अपने पास, इसको कहते हैं, ये बीज हैं दतूरे के। दतूरा जो सभी जानते हैं, दतूरा कहते हैं उसको, जोध माशल भी कहते हैं इसको। दतूरे के बीज, काले दतूरे, कई तरह के दतूरा होता है, लेकिन काले दतूरे के आपने बीज ले लेने हैं 50 ग्राम, वो भी इसमें डाले जाएंगे। मैंने इसका चूर्ण बना लिया, आपने भी चूर्ण बना लेना है इसना। दूसरे नंबर पर काली मिर्च 100 ग्राम, काली मिर्च सभी जानते हैं 100 ग्राम लेनी है। इसमें ये चीज़ें हैं अपने पास। एक दालचीनी लेनी है आपने 50 ग्राम। दूसरी ये सौंठ है, ये पीपल मग है और ये काली मिर्च, ये तीनों चीज़ों ही आपने ले लेनी है 150 ग्राम। 50-50 ग्राम तीनों चीज़ें ले लेनी है, 150 ग्राम ये अपनी हो जाएंगी। और 50 ग्राम ही हमने दालचीनी लेनी है और 50 ग्राम लेना है हमने, ये क्या है, अकरकरा ईरानी।
ईरानी अकरकरा लेना है, दूसरा नहीं लेना आपने। ईरानी अकरकर के पहचान है आपको, थोड़ा सा भी उसमें मुंह में रख लेंगे तो मुंह में पानी ही पानी भर जाएगा, ये इतनी सफाई करता है। किसी को दमे की दिक्कत है, सांस सही से नहीं आ रहा, तो आप एक टुकड़ा लेकर थोड़ा सा मुंह में चूस लेंगे इसको, तो मुंह के गले की सभी की ये एकदम से सफाई कर देता है, इतनी पावर है इसमें। और इसको कोई भी 1 मिनट तक मुंह में रख नहीं सकता, जो रखता है उसके मुंह की बहुत अच्छी तरह सफाई हो जाती है। और इसको अगर कोई सी दाढ़ में दर्द है या कोई भी दाढ़ आपका दुख रही है या दांत दुख रहा है, इसको 2 मिनट थोड़ा सा चबाओ और उस पर रख दो, तो उसी टाइम आपका दर्द बंद हो जाएगा। मुंह में जितना भी रेशा है जो कि वो सभी ये बाहर निकाल देता है, इतनी पावरफुल होता है ये अकरकरा। तो ये चीज़ें हमने इसको लेनी है बनाने के लिए। मेन चीज़ अपनी ये 2 आ गई, क्योंकि गित्त कुमारी में बना हुआ जो नुस्खा होता है वो सबसे पावरफुल होता है। कई बार हम गित्त कुमारी में सिर्फ आग का दूध ही लेते हैं, उसको बनाने का तरीका मैं बता देता हूँ आपको, वो भी इसी तरीके से बनेगा। उसमें आपने एक चाहे गित्त कुमारी का लुगदा लेना है काफ़ी, और एक ले लेना आपने नारियल खोपा जिसको कहते हैं सूखा हुआ, उसमें आपने तुपका तुपका करके ये सारे मकदार का दूध से भरना होता है, और उसको फिर गजपुट में रख कर फूंक देना है। उससे भी ये उसका जो दमे के लिए बहुत अच्छी दवाई बनती है। वो भी किसी दिन मैं नुस्खा आपको बताऊंगा, लेकिन आज इसी तरफ चलते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ये नुस्खा हमने इसका पाउडर ले लिया, इसका सभी चीज़ें मैंने बता दी। इन सभी को पीस कर आपने पाउडर बना लेना है, दरदरा कूट लेना है। फिर आपने एक कुज्जा ले लेना है, उसके नीचे आधा किलो आपने लुगदा गित्त कुमारी का नीचे, उसके ऊपर ये सारा पाउडर रख देना है। फिर उसके ऊपर लुगदा फिर रख देना है, उसको ऊपर से कपड़ मिट्टी कर कर बंद कर देना है। और उसको 10 या 20 किलो उपलों की आग में आपने रखकर 20 किलो उपलों की आग में गजपुट में रखकर फूंक देना है। जब वो सुबह अच्छी तरह जलकर ठंडा हो जाएगा तो उसको निकाल लेना है। उसका मुंह खोलकर उसमें जो ये राख बनी होगी उसको निकाल लेना है, और उसको पीसकर अपने पास सुरक्षित रख लेना है। और ये आपका समझे भी दमे की बीमारी की जड़ से ख़त्म करने की दवाई अपने पास तैयार हो गई है। ज़्यादा झंझट नहीं है इसमें, बस ये चीज़ें आपने इकट्ठी करनी होती हैं और ये बनने कर तैयार हो जाती है। तो इसको खाने का तरीका क्या है, चाहे तो आप इसको शहद ले लें, शहद में इसको मिलाकर चाट सकते हैं, खा सकते हैं। नहीं तो आपकी इसकी चने के बराबर थोड़ा पानी लगाएंगे तो इसकी गोलियां बन जाएंगी, गोलियां बना कर रख सकते हैं। उसको भी पानी या शहद के साथ आप खा सकते हैं, पान के रस के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन शहद सबसे बेस्ट होता है, शहद के साथ आप इसको खा लें। तो जितने भी आपके कफ संबंधी दिक्कतें हैं वो दूर होनी शुरू हो जाएंगी। चाहे इतनी मर्जी आप धुंध पड़ती हो, जितनी मर्जी ठंड हो, उसमें आप एक गोली खाकर घूमने निकल जाए, आपके 15-20 मिनट रुककर, तो आपको किसी प्रकार की ना सर्दी लगेगी, ना आपको सांस चढ़ेगा, ना ही किसी प्रकार की दमे की शिकायत होगी। इतनी पावरफुल ये दवाई बन जाती है। जो इसको खाता है उसको सर्दियों में जो अंदर से निकलने से डरता है, जो बुज़ुर्ग हैं या बच्चे हैं, उनको ज़्यादा दिक्कत होती है। कोई भी बुजुर्ग अगर इसकी 1 या 2 गोली खा लेगा, उसका सांस नहीं फूलेगा, उसको चलने फिरने में दिक्कत नहीं आएगी। वो जितनी मर्जी सर्दी में अकेला ही कहीं भी जा आ सकता है, इतनी पावरफुल ये शरीर को बना देता है। जिनके ज़्यादा खांसी आने से उनकी क्या होता है, श्वास नली में या फेफड़ों के नीचे सोजिश आ जाती है, जिससे खांस खांस कर उनका दम ही घुटना शुरू हो जाता है। बहुत ज़्यादा खांसते हैं तो सोजिश के कारण उनका बुरा हाल हो जाता है। थोड़ी सी ठंड में वो निकलें या थोड़ा सा ही इन्फेक्शन हुआ या धूल मिट्टी में निकले तो उनका सांस ऊपर चढ़ जाता है, तो बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन ये जो दवाई बनाई खाने से उनके कफ को, श्वास नली को सभी पर असर डालेगी और बहुत जल्दी फ़ायदा करेगी। जिनको भी दमे की दिक्कत है उनके लिए बेस्ट नुस्खा है। जो इन सभी चीज़ों की जानकारी रखता है वो बना सकता है और इसको खा सकता है। और जिनको ये जड़ी बूटियों की पहचान नहीं है वो इसको में हाथ ना डालें, कोई कच्ची इसको ना डालें।
सूखे होने चाहिए। आज के मौसम में कम मिलते हैं, जिस मौसम में मिले उसी मौसम में ये लेने चाहिए। और इसको बनाने का तरीका मैंने बता दिया है, तो इस तरह बनाएं और खाएं कि आपकी सभी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। ये हम जो बना सकते हैं बना लें, जो नहीं बना सकते हम उनको यहाँ अपने यहाँ से बना हुआ नुस्खा भी भेज देते हैं, और बहुत ये सस्ता होता, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो ये इससे अपना फ़ायदा करें और अपने शरीर को सर्दियों में भी दुरुस्त रखें। तो धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।